औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाइस, अब हम CNC के लिए एक मैक्रो प्रोग्राम बनाएंगे कि हमारे पास ये 100 डाई का एक पीस है, इसके 40 मिलीमीटर तक हमने डाया 60 बनाना है। तो ये हम CNC मिलिंग मशीन पर नहीं, सॉरी, ये जो CNC लेथ मशीन है उस पर कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर हम ऐसा करेंगे कि कॉमन वेरिएबल जो हैं उनका इस्तेमाल करेंगे। तो 100 से 149 तक जो कॉमन वेरिएबल्स हैं हमारे, 100 to 149 तक जो कॉमन वेरिएबल हैं हमारे पास, हम उनका इस्तेमाल यहाँ करेंगे। तो फ़र्ज़ करें मैं यहाँ जो कॉमन वेरिएबल इस्तेमाल करना चाहता हूँ उनमें #115 एक ये ले लेता हूँ, इस तरह दूसरा ले लेता हूँ #116 #117। ये 3 वेरिएबल्स मैंने ले लिए। अब ये जो 115 है, ये समझने वाली चीज़ है ज़रा। ये 115, इसको मैंने क्या लिया कि ये मैंने फर्स्ट साइज ऑफ कट है, कि जो मैंने यहाँ पर पहला कट लेना है, यहाँ पर पहला कट जो लेना है इसको हम 115 कह लेते हैं। तो पहला कट जब हम लेंगे 100 में से, तो मैं समझता हूँ कि 2 मिलीमीटर का मैं कट ले रहा हूँ। 2 मिली कट जब लग जाएगा तो 100 में से कितना बच जाएगा, 98। यहाँ 98 लगा देते हैं, क्योंकि मैं 2 मिलीमीटर का कट ले रहा हूँ। तो 2 मिली का जब कट इस डाई में से लगेगा, ये जो 100 है तो हमने 60 करना है, तो 100 में से 2 मिली कम हो जाएगा, तो 98। ये फर्स्ट कट की डायमेंशन हमने साइज दे दी। तो फर्स्ट के बाद कितना ये कम होता होता फिर 2-2 मिली का कट लेते लेते 60 मिली जब कंप्लीट हो जाएगा तो ये रुक जाएगा प्रोग्राम। अब ये जो है ये डेप्थ ऑफ कट है, डेप्थ ऑफ कट हमने कितनी कितनी डेप्थ ले रहे हैं, 2 मिली। एक कट 2-2 मिली का हम लगाएंगे। 117 हमने कहाँ तक डाया करना है, 60 मिलीमीटर तक हमने कटिंग करनी है। यह फाइनल डाया जो है, फिनिश डाया, फिनिश डायामीटर हमने 60 मिलीमीटर करना है, या हमें इतना चाहिए। तो ये क्या है, ये फर्स्ट साइज ऑफ कट है, फर्स्ट साइज ऑफ कट। जब आप पहला कट लगाएंगे तो साइज क्या होगा, 98। हमने 2-2 मिली के कट लगाने हैं और ये हमारा 60 का डाया कंप्लीट कर देगा। अब हम ये जो वेरिएबल हैं इनको प्रोग्राम में इस्तेमाल करेंगे। कैसे इस्तेमाल करेंगे, अब हम प्रोग्राम की तरफ जाते हैं, वहाँ बनाते हैं ताकि इनकी आपको समझ आए। फर्ज करें प्रोग्राम का नंबर हमने दे दिया 1।
G28 U0 W0 हमने लगा दिया। अब हम टूल को सिलेक्ट करेंगे 0404, ये कोई भी ले सकते हैं आप, नंबर दे सकते, टूल जो आपको सिलेक्ट करना है उसका नंबर यहाँ दे दें आप। अब यहाँ कूलेंट चला लेंगे हम और स्पिंडल को भी चला लेंगे G97 लगाएंगे साथ और SM04 या जो भी आपने यहाँ चलाना है, M03 M04 से वो आप चला लें। यहाँ तक हमारा हो गया। यहाँ पर अब हमने क्या करना है कि हमारा स्पिंडल चल गया, तो यहाँ पर हमने ये जो वैल्यूज़ हैं 115, 116, 117 इनको रजिस्टर करना है। और इनको रजिस्टर करने का क्या फ़ायदा होगा कि जब हम इसे प्रोग्राम में लगा देंगे तो ये जब मशीन इसको प्रोग्राम को रीड करेगी तो इन वैल्यूज़ को वो अपनी माइक्रो सेटिंग के अंदर जो ऑलरेडी CNC के अंदर होती हैं उनमें सेव कर लेगा। जब सेव कर लेगा तो जब इन्हीं वैल्यूज़ को हम प्रोग्राम के अंदर इस्तेमाल करेंगे तो वो इनको प्रोग्राम को इन्हीं वैल्यूज़ के मुताबिक ही चलाएगा। इसका ये मकसद होता है इनको यहाँ लिखने का। तो हम यहाँ पहली वैल्यू क्या थी हमारे पास, #115 थी इज इक्वल टू 98। दूसरी वैल्यू क्या थी हमारे पास, #116 इज इक्वल टू 2, ये कट था, डेप्थ ऑफ कट। और तीसरी #117 इज इक्वल टू, हमने डाया कितना बनाना था, 60। ये हमारी यहाँ वैल्यूज़ प्रोग्राम के अंदर सेव हो गई और रजिस्टर्ड हो गई हमारी वैल्यूज़, समझ। इनको रजिस्टर करने के बाद हम G0 से X100 ले लिया, Z50 ले लें। अच्छा, इससे क्या होगा कि ये रैपिड में हमारा टूल कहीं यहाँ आके खड़ा हो गया, कहीं यहाँ आकर खड़ा हो गया, इधर साइड पे हमारा टूल कहीं आकर खड़ा हो गया। X में ऊपर चला गया और Z में इधर पीछे ज़रा 50 मिलीमीटर इधर खड़ा हो गया। अब हम यहाँ लगाएंगे Y, जब तक #115 ये जो है 98 साइज हुआ है हमारा एक कट लगाने से, ठीक है। जो 100 है इसको कट लगा के हमने 60 तक लेके जाना है, ग्रेटर देन है, बड़ा है किससे, #117 से, 11760 से, जब तक ये बड़ा है 60 से। do 1,
ये 1 को दोबारा रीड करे, 1 हम नीचे देंगे, आगे प्रोग्राम बना रहे हैं वो दे देंगे कि 2-2 मिली का कट लगाते लगाते इसने 60 तक जाना है और हर बार ये डू 1 को रीड करेगा और वापस आएगा और 2 मिली का कट लेगा यहाँ पर और ये यहाँ तक कंप्लीट कर देगा और इस डाया को भी 60 कर देगा। अच्छा, ये जो डी के साथ है ये ज़ीरो नहीं है, ये ओ है। कई बार ऐसा होता है कि लोग यहाँ ज़ीरो लिख देते हैं तो वो रीड नहीं करता, तो वो मैसेज कर रहे होते हैं कि भाई ये तो इस चीज़ को रीड ही नहीं कर रहा। तो ये आप समझिएगा, ये डी ओ है, ये ओ है, ये 1 है, ये 2 लिखा है। अच्छा, अब हम G0 X हैश 115, अब X कहाँ आ जाएगा 11598 के पास, यहाँ ये टूल यहाँ नीचे आ जाएगा, 2 मिली यहाँ से नीचे आ जाएगा, ठीक हो गया। और Z2 2 मिली यहाँ से इधर और 2 मिली ही नीचे खड़ा हो गया, यहाँ पर आकर तकरीबन अंदाज़न खड़ा हो जाएगा। यहाँ से ऐसे ज़ाहिर यहाँ से ये कट लेगा, ये इस तरह का टूल होता है, ये मिलिंग का ये जो टूल है, ये मैंने वैसे गोल बना दिया माजरत, ये इसी तरह का टूल होता है, ये यहाँ पर आकर खड़ा हो जाएगा। ये भी दूसरा ही टूल है। ये जो लेथ मशीन के टूल होते हैं आपने देखे होंगे, यहाँ नीचे आ जाएगा 2 मिली और 2 मिली ही Z पीछे होगा इस ब्लॉक को लगाने से ये, और यहाँ Z2 कर दिया, प्लस में 2 कर दिया, Z मतलब इससे थोड़ा सा पीछे खड़ा हो गया 2 मिली और यहाँ 2 मिली नीचे आ गया। यहाँ पर हम कूलेंट को भी ऑन कर लेंगे M08 लगाकर। अच्छा, यहाँ पर है कि हमने यहाँ ये ब्लॉक लगाने से यहाँ टूल आकर हमारा खड़ा हो गया। अब हमने कट लेना है, ऐसे चले जाओ यहाँ तक, ठीक है हो गया। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, रैपिड में तो नहीं चलेंगे, अब तो हमने कट लेना है। तो कट लेने के लिए हमने G01 लगाया और Z लिखेंगे -40 और फीड 0.15 दे दी, आप जितनी भी दे सकते हैं आप अपने टूल के मुताबिक, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितना है 40, तो हमने यहाँ से माइनस में जाना है कहाँ तक, -40 तक। एक कट, ये 2 मिली का कट यहाँ तक जाएगा -40 तक, फिर दोबारा वापस यहाँ आ जाएगा, फिर अगला कट लेगा, फिर जाएगा, फिर अगला कट लेगा, इस तरह बार बार 2-2 मिली पड़ता यहाँ तक आ जाएगा और इसका 60 डाया कंप्लीट कर देगा। ये देखें, इसलिए हमने क्या लगा दिया -40। इसको समझ गए आप कि यहाँ कट लगा दिया हमने। अब जब ये मुकम्मल कर लेगा, ये कट 40 तक ले आएगा, मुकम्मल कर लेगा, तो इसे वापस जाने के लिए हम देंगे कि वापस चला जाए रैपिड में। G0 X की तरफ जाए कितना, ये ऊपर उठ जाए, कितना उठ जाए, क्योंकि ये डाया है 100, तो हम 100 से ऊपर ज़रा ले जाते हैं, 2 मिली ऊपर ले जाते हैं 102 पर, 102 थोड़ा ऊपर उठ जाए, तो यहाँ ये X में और Z में इधर कितना आए 2 पर। G0 ये तो X दिया हमने और ये Z में किधर जाए 2 तक, कि यहाँ से 2 मिली इधर आ जाए, ऊपर उठ जाए, यहाँ खड़ा हो जाए, ठीक हो गया, इसके ऊपर खड़ा हो जाए। ये चीज़ें दोनों आपको समझोगे कि रैपिड में कट मुकम्मल, यहाँ उसने कट लगाया है Z-40 तक गया इस फीड के अंदर, और दोबारा रैपिड में X 102 पर और Z 2 पर चला जाए। बस डाया 100 है तो इसके ऊपर चला जाए और ये इधर बाहर भी 2 मिली चला जाए,
यहाँ पर अब नीचे हमने देना है, अब ये जो एक फाइनल चीज़ है कि ये बार बार कट कितना ले, वापस तो चला गया, फिर कट लेगा, लेने के लिए आए तो कितना ले। ये है हैश 115, ये कंडीशन हम लगाएंगे, इज इक्वल है टू है कितना, हैश 115 माइनस हैश 116। ये बात समझे, ये 115 है, ये जो कट करके 2-2 मिली कम हो रहा है, ये 116 माइनस हो जाएगा, इसमें से माइनस हो जाए कितना, 116 2 मिली, तो 116 को माइनस कर दिया इसमें से, तो 116 कितना है, ये इसकी वैल्यू 2 है, तो 2 मिली कम हो जाएगा। अगले कट में भी 2 मिली कम हो जाएगा, और 2 मिली कम होता होता 60 मिली तक आ जाएगा, तो आपका प्रोग्राम कंप्लीट हो जाएगा। ये हमने देना। अब लास्ट में क्या आ गया, एंड 1, ये वो एंड 1 है जो हमने यहाँ पर दिया है, ये वाला डू 1। जब तक ये 60 मिली ना हो जाए तो डू 1, ये 1 को रीड करे या एक की तरफ चला जाए, या एक को ही दोबारा पढ़े और रीड करे, और दोबारा ये प्रोग्राम चलेगा। 2-2 मिली का कट लगाते, इसको पढ़ेगा, वो यहाँ तक आएगा, इसको पढ़ेगा, वापस जाएगा, दोबारा पढ़ेगा, कट लगाएगा, इसको पढ़ेगा, वापस चले जाएगा। तो इस तरीके से कंप्लीट कर देगा ये। अब आगे क्या आ गया, वही G0 G28 0 W0 पर चला जाए, M09, जो भी आप Z100 बार ये इधर किसी भी जा सकते हैं। ये हो गया M01 M30। यहाँ पर आपका प्रोग्राम जो है कंप्लीट हो गया है। तो मुझे लगता है कि आपको ये प्रोग्राम सही से समझ आ गया होगा, और अगर यहाँ आपको किसी चीज़ की समझ नहीं आई तो आप मुझे इनबॉक्स में मैसेज करें, तो इंशाअल्लाह ताला आपको वो भी मैं बता दूँगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।